शोर का अर्थ होता है किनारा तट जहाज की सहतीर समुद्र का किनारा मजबूत कर देना तट पर उतारना हाशिया लगाना प्रस्ताव करना धमकी देना या गदम लगाना इसको इन सेंटेंसिस में थोड़ा और अच्छे से क्लियर कर लेते हैं जैसे वी वाग्ड अलोंग दा सी शौर यानि कि हम समुद्र के किनारे के साथ साथ चले यानि कि वह किनारे पर खड़ा था उमीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी चैनल को लाइक सेर सिब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा अपनी इंगलिश को और जादा भैतर बनाने के लिए चैनल के होमपेज पर हजारों वीडियो हैं जिने जाकर आप देख सकते हैं